दोस्तों कैसे हो आप सभी। तो स्वागत आपका आपके चैनल सक्सेना फिटनेस पर। तो दोस्तों काफ़ी दिनों के बाद आज वीडियो शूट कर रहा हूँ। इसका रीज़न ये है कि कुछ घर में प्रॉब्लम हो गई थी और इसकी वजह से अब वीडियो शूट कर रहा हूँ मैं। और ये देख लो मेरे बाल जो कट चुके हैं, क्योंकि हमारे मामा जो थे वो मतलब एक्सपायर हो गए थे, उनकी डेथ हो गई थी। उन बीमार थे वो, इसलिए बीमार थे, इसलिए उनकी डेथ हो गई। तो इस वजह से हाल कटेगा थे। दोस्तों ये हमारा सीरू भाई और हम जा रहे हैं आज घूमने के लिए बेंगलोर। ट्रेन में हम भाई तीनों पंगे बनाने के लिए। अरे भाई हम जा रहे हैं अपनी ड्यूटी पर, बॉर्डर पर। हमारी तीनों की नौकरी लग गई है। वीडियो पूरा देखते रहे हैं। ट्रेन का सफ़र जारी है और ब्लॉग बना रहे हो। कितने दिन चलेगा ट्रेन का सफ़र? मैं वीडियो कॉल 3 दिन ट्रेन का सफ़र चलेगा। तो दोस्तों नहर पैराएगा तो शूटिंग और ले लेगा। दोस्तों मिलते हैं अगले स्टॉप पर। सोने का टाइम। तो अभी हम सोते हैं और सुबह उठेंगे और सुबह बात करेंगे आपसे। तब तक सोने सो चुका है और हम भी सोते हैं अभी, और सुबह मिलते हैं आपसे। तब बने